सितंबर महीने में ये जहरीला कफ सिरप पीने की वजह से 20 बच्चों की मौत हो गई। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। 1998 में गुरुग्राम में 33 बच्चों की मौत ऐसे ही कफ सिरप पीने की वजह से हो गई थी। 2020 में जम्मू कश्मीर में 17 बच्चों की मौत ऐसा ही जहरीला कफ सिरप पीने की वजह से हो गई थी। लेकिन जब 70 बच्चे गामिया में और 18 बच्चे उज्बेकिस्तान में कफ सिरप पीने की वजह से मरे थे, जो हरियाणा और यूपी बेस्ड कंपनी बना रही थी, तब 2022 में डब्ल्यूएचओ ने चेतावनी दी थी। तब सरकार ने ये कहा था कि एक्सपोर्ट वाले कफ सिरप की टेस्टिंग जरूरी है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि बाहर जाने वाले कफ सिरप की ही जांच क्यों, हमारे देश के लिए क्यों नहीं?